देखो CBZ एक्सट्रीम स्पोर्ट्स का गाड़ी का टिक टिक साउंड आ रहा है, इसलिए रोकर कैम चेंज करना पड़ेगा। ये देखो रोकर, ये जो है ना, ये जो रोकर ये पूरा खराब हो गया। ये रोकर अंदर जो कैम्प है, ये कैम्प भी चेक करना पड़ेगा। और देखो अंदर देखो कैसे टाइमिंग चेन भी अच्छा है, टाइमिंग चेन ये भी अच्छा है। टाइमिंग चेन का साउंड नहीं आ रहा है, लेकिन रोकर और कैम का साउंड आ रहा है। देखो जो टिक टिक साउंड आ रहा है ना, इसलिए ये देखो ये नया डालना पड़ेगा। ये नया डालने से साउंड भी अच्छा रहेगा, अच्छा हो जाएगा, टिक टिक साउंड नहीं हो जाएगा।